पठाना को एलर्जी थी लेकिन पठाना तो एलर्जी मिलती है नहीं सख्त आदमी है ना मजबूत इंसान है मजबूत इंसान है पंजाबी पते क्या आता है ना खाना के और रोड को मुझे पठाना है पंजाबी खुदा का मैं ना रख सकता मजबूर है ताकि मारा रोज रखा था चंगा है खुशे ना खुदा का पठान जाने रमजान ये रोजे रमजान पठाना करना ये जो एलर्जी है ना ये पठान मजबूत है इसको ये छोटी मोटी बीमारी नहीं है दो दिन सादा डेरा बड़ा मशहूर है पठाना का बड़ा मशहूर है पठाना का डेरा